हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नूर कुथाल हीरो और मेरे चैनल को सबसे पहले आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। आज हम देख रहे हैं कि कैसे अपना कोई कार्ड या यूएसबी कैसे रिपेयर करनी है। सबसे पहले आपने स्टार्ट में जाना है और यहाँ पे लिखना है कमांड। कमांड लिखेंगे तो पहले आ जाएगा। यहाँ पे हमें राइट क्लिक करनी है और रन एज पर क्लिक कर देना है। ओके दोस्तों, ये आपके सामने ऐसे खुल जाएगा। यहाँ पे आपने कुछ कमांड देनी है। सबसे पहली कमांड आपने लिखनी है डिस्क पार्ट। आपने डिस्क पार्ट लिख के इंटर रखा देना है। आगे कुछ ऐसे होगा, 2 मिनट इंतज़ार करेंगे। आगे आपने लिखना है दूसरी लिस्ट डिस्क, LIST लिस्ट स्पेस डिस्क। ओके दोस्तों, आगे आपके डिस्कें आ गई हैं। फिर आपने तीसरी लिखनी है सिलेक्ट डिस्क, SELECT सिलेक्ट स्पेस डिस्क DISK डिस्क। आगे डिस्क का नाम लिख देना है, 1 है तो 1, 2 है तो 2, 1 लिख दें, इंटर। आगे आपने लिखना है क्लीन, CLEAN। फिर आपने इंटर कर देना है। फिर आपने पांचवी लिखनी है क्रिएट पार्टीशन, PARTITION पार्टीशन प्राइमरी, PRIMARY प्राइमरी। आगे आपने लिखना है, अगर इसको फॉर्मेट करना चाहते हैं तो FORMAT फॉर्मेट, FS आगे इक्वल का निशान डालना है और आपने लिखना है FAT फैट 32। बस इंटर का आप बटन दबाएंगे तो आपकी प्रोसेसिंग होना शुरू हो जाएगी और कुछ 5-6 मिनट बाद आपका कार्ड रिपेयर होगा। और आखिर में मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना।